एक जिद्दी गधा था जो कभी उसकी बात नहीं सुनता था। एक दिन वो गधा एक पुराने सूखे कुएं में गिर गया। किसान ने उसे बाहर निकालने की बहुत कोशिश की, लेकिन सफल नहीं हो पाया। ये सोचकर कि गधा बेकार है, उसने उसे वहीं दफनाने का फैसला किया। उसने कुएं में मिट्टी फेंकना शुरू कर दिया। गधे ने जब अपने ऊपर मिट्टी गिरते हुए महसूस किया तो उसने उसे झाड़ दिया और एक कदम ऊपर चढ़ गया। मिट्टी के हर फावड़े के साथ वो और ऊंचा चढ़ता गया। आखिरकार गधा कुएं से बाहर निकल आया, जिंदा और आजाद। किसान चकित रह गया। गधे ने मुसीबत को जीत में बदल दिया था। उस दिन से वह गधा शहर का सबसे बुद्धिमान गधा बन गया।